أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين آمنت بالله صدق الله العظيم. من انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں, آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 6 سورۃ الانعام کی دو آیات مبارکہ آیہ نمبر 143 اور 144 یہ شامل ہیں, اور ان آیات میں اسی مضمون کا تسلسل ہے جو کہ گزشتہ چند آیات سے چلا آ رہا ہے. یعنی مشرکین کے جنہوں نے خود ساختہ طریقے سے اللہ رب العزت کی جتنی نعمتیں ہیں ان کی تقسیم کر رکھی تھی, کچھ کو اپنے لیے کچھ کو بتوں کے لیے خاص رکھ کر رکھا تھا, اور پھر جو چیزیں خود استعمال کرتے تھے ان میں سے کچھ مردوں کے لیے جائز تھیں, کچھ عورتوں کے لیے ناجائز تھیں, کچھ عورتوں کے لیے جائز تھیں, مردوں کے لیے ناجائز تھیں, خود ساختہ طریقے سے. یاد رکھیں کہ دین میں جو نئی چیز ایجاد ہوتی ہے, جو بھی بدعت ہوتی ہے, نئی چیز ہوتی ہے, اس کا وقت, اس کا انداز, اس کی تعداد, اس کا کرنے کا طریقہ, یہ ہر جگہ پہ مختلف ہوتے ہیں, طریقہ اور اس کا رنگ بدلتے رہتے ہیں. جو شریعت ہوتی ہے نا, اس کے جو قواعد ہوتے ہیں وہ ہمیشہ مضبوط ہوتے ہیں, ہر جگہ پہ ایک ہی جیسے ہوتے ہیں. تو انہوں نے دعویٰ یہ کر رکھا تھا کہ ہم ملت ابراہیمی کے پیروکار ہیں, اور یہ جو بیت اللہ شریف ہے جس میں ان ظالموں نے بت رکھے ہوئے تھے, یہ جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے, اور ہم انہی کی شریعت کو, انہی کے طریقوں کو لے کر کے آگے بڑھ رہے ہیں. عقل کے اندھو, شراب کی بوتل کے اوپر آب زمزم لکھ دینے سے وہ آب زمزم تو نہیں بن جاتا, خالی دعووں سے تو بات نہیں بنتی. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں تو قرآن مجید متعدد مقامات پر کہہ رہا ہے, حنیفا مسلما, حنیف تھے, گوشہ نشین تھے, مسلمان تھے, اللہ کے فرما بردار تھے, شرک کا دور دور تک ان سے کوئی تعلق نہیں تھا, شرک کو کاٹنے کے لیے وہ آئے, پوری زندگی مشرکین سے لڑتے رہے, مشرکین کا مقابلہ کرتے رہے, شرک کی آندھی کے خلاف کھڑے رہے, ان کی زندگی یہ تھی. عمر بن لوہی ایک شخص کا نام ملتے ہیں کہ جس نے سب سے پہلے عربوں کو شرک کے ساتھ متعارف کروائے, اور یہ رسمیں بھی اسی نے ایجاد کی تھی. اس سے قبل ساتویں پارے کے اندر سورہ مائدہ کے ذیل میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ مختلف جانوروں کے نام, ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ ولا وسیلہ ولا حام, بحیرہ, سائبہ, وسیلہ, حام, کہ کوئی جانور, نر, اونٹ, جو ایک خاص تعداد میں جو مادہ اونٹنی ہے ان کے ساتھ جفتی کر چکا ہو, اب اس کو بتوں کے نام پر چھوڑ دینا, اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھانا. کوئی مادہ اونٹنی جو کہ مخصوص تعداد میں بچوں کو جنم دے لے, یا مادہ بچوں کو جنم دے لے, تو اب جو ہے وہ اس کا گوشت اور جو اس کا دودھ ہے وہ اس کی تقسیم ہو جائے گی, وہ مردوں کے لیے تو جائز ہوگا, عورتوں کے لیے نہیں ہوگا. اگر یہ والا بچہ اگر اس نے جنم دیا تو اس کا گوشت مردوں کے لیے جائز ہوگا, عورتوں کے لیے جائز نہیں ہوگا. اگر مردہ بچہ پیدا ہوا تو وہ مردوں کے لیے بھی جائز ہے, عورتوں کے لیے بھی جائز ہے. اس طرح سے خود ساختہ من گھڑت باتیں انہوں نے گھڑ رکھی تھی. اس طرح سے کھیتیوں کی تقسیم کے اوپر اللہ جل شانہ وعمن والہ نے جب اس رکوع کا آغاز ہوا ہے نمبر 141 کے اندر واضح ورڈکٹ دی, فرمایا کہ
जितनी भी ये खेतियां हैं, फल फूल हैं, इन सबको अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात पैदा करने वाली, इनसे फ़ायदा भी तुम अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक उठाओगे। खुद खाओ, कुलू मिन समरिही, खुद भी खाओ, बुतों का कोई हक नहीं है। और जब तुम उसको काटो तो सबसे पहले अल्लाह का हक अदा करो, अल्लाह का हक है उसमें। ज़मीन के उशर के मसाइल कदर तफसील के साथ गुज़िश्ता से पेवस्ता दर्स के अंदर मार्ज कर चुका हूँ कि जो ज़मीनें होती हैं उनमें से जो कुछ भी आप काटते हैं तो उसके ऊपर अल्लाह का हक होता है, वो कैसे अदा कर लें। बारानी है तो फुल उशर है, और अगर बारानी नहीं है, अगर ख़ुद को कॉस्ट उसकी बेयर करनी पड़ रही है मालिक को, तो फिर उसका हाफ उशर है। फरमाए इसी तरह से जानवर हैं, जानवरों को भी अल्लाह ने पैदा फरमाया, कुछ हमूला हैं कुछ फरशा हैं। हमूला से मुराद जो बारबरदारी के काम आते हैं, यानी बड़े कद के जानवर हैं जिनके अंदर सारे हलाल और हराम जानवर आ जाएंगे, जंगली गैर जंगली आ जाएंगे, पालतू गैर पालतू सारे आ जाएंगे। जो जानवर जिनके ऊपर इंसान चाहे वो खुद भी उसको सवारी को इंजॉय करते हैं, और इसी तरह से उसके ऊपर अपना माल वगैरह भी रखते हैं, ऊँट है, घोड़ा है, गोरखर खच्चर है, हाथी है, बैल है, ये इसी तरह के जो जानवर हैं वो सारे हमूला के अंदर आते हैं। वाशी जानवर, पालतू गैर पालतू सारे। इसी तरह से जो फरशा है उसके अंदर वो जानवर आएंगे जो कि बारबरदारी के काम नहीं आते, भेड़ है, बकरी है, हिरन है, या छोटे जितने जानवर हैं। और बाज़ ने इसकी तकसीम जो है वो इस अंदाज़ में की है कि हमूला से मुराद वो जानवर हैं कि जो ज़बह नहीं होते, या जिनको ज़बह करना या जो हलाल नहीं है। फ़र्श से मुराद ऐसे हैं जिनको फ़र्श पे लिटाया जाता है, यानी जो ज़बह हो सकते हैं। फरमाइए ये सारे जानवर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किए हैं, इनसे भी तुम खाओगे अल्लाह की तकसीम के मुताबिक, अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक। कुलू मिम्मा रज़क़कुम अल्लाह, इनमें से जिसको अल्लाह हलाल करें वो तुम्हारे लिए हलाल है, जो हराम करें वो तुम्हारे लिए हलाल है, वो तुम्हारे लिए हराम है। शैतान की पैरवी ना करो, यानी अपनी ख्वाहिशात की पैरवी ना करो। कुलू व शरबू तो है लेकिन वला तुसरिफू नहीं है, यानी खाओगे पियोगे, वला तुसरिफू अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी नहीं करोगे, इसराफ नहीं करोगे, अल्लाह की तयशुदा हदूद से तजावुज़ नहीं करोगे। इसीलिए कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात जहाँ पर भी खाने पीने अल्लाह की नियामतों को इंजॉय करने का जिक्र है, वहाँ पर वला तुसरिफू ज़रूर मौजूद है। सिर्फ ये मकाम नहीं, अगर हम और भी मकामात का जायज़ा लें, इसी पारा के अंदर यानी पारा नंबर 8 में ये सूरतुल अनआम है, इसके बाद आगे सूरतुल आराफ आ रही है, उसके भी तीसरे रुकू के आखिर में अल्लाह फरमाते हैं वला तुसरिफू इन्ना ला युहिब्बुल मुसरिफीन, इसराफ नहीं करो, अल्लाह की नियमतों से फ़ायदा उठाओ। वहाँ पे लिबास और उसके फ़वाइद का तस्किर है, खाने पीने का तस्किर है, तो वहाँ पर भी यही फरमाए वला तुसरिफू, इसराफ नहीं करो। मुझे याद आ रहा है कि हमारे उस्ताद मोहतरम नव्वर अल्लाह मरकदहू हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान अशरफ़ी साहिब शेखुल हदीस, बहुत अजीम शख्सियत गुजरी हैं इधर लाहौर जामे शरफिया के। हज़रत दावत की गर्ज़ से तशरीफ़ ले गए, एक शायर थे हमारे मुल्क पाकिस्तान के, तो नाम लेना मुनासब नहीं है, तो शायरों का एक अंदाज़ होता है कि हर वक्त वो धुत रहते हैं, उनको लगता है कि इसके बगैर हमें आमदी नहीं होगी। हज़रत दावत की गर्ज़ से तशरीफ़ ले गए, कुछ मुश्तरका दोस्तों ने उनके पास जाने को कहा, वो किसी होटल में ठहरे थे। हज़रत उनके पास गए तो उनके पास उस वक्त भी इसकी बदबू आ रही थी पीने की, तो हज़रत ने उसको दावत दी, तो वो आगे से चूँकि शायर थे उनको आमद तो ऐसे हो जाती है झट से, वो आगे से कहने लगे कि आप क्यों हमें मना कर रहे हैं, थोड़ी सी जो पी ली है हंगामा बपा क्यों है, चोरी तो नहीं की, डाका तो नहीं डाला, आपके क्या कसूर किए। हज़रत ने कहा कि एक कतरे मैं को भी हल्का ना समझ जालिम, ईमान की चोरी है अखलाक पे डाका है। आपको लगता है ना किस चीज़ की चोरी या डाका नहीं है, ईमान ख़त्म हो जाते हैं, अखलाक फना हो जाते हैं, हलाल हराम की तमीज़ ख़त्म हो जाती है, ईमान की चोरी या अखलाक पे डाके। वो आगे से कहने लगे कि मना अब तब करें शराबो कबाब से, कुरान में जो हुक्म कुलू व शरबू ना हो, कुरान तो कहता है खाओ पियो कुलू व शरब। हज़रत ने फरमाया तस्लीम कौल आपका हम तब करें जनाब जब आगे व शरबू के वला तुसरिफू ना हो। कुलू व शरबू तो है लेकिन आगे वला तुसरिफू भी है कि इसराफ नहीं करो, अल्लाह की हदों से तजावुज़ नहीं करो। समानियत अजवाज, फरमाया कि 8 जोड़े अल्लाह ने पैदा किए। फसल इकराम रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इसके शुरू में अनशा का जो फेल है जो कि इस रुकू का आगाज हुआ है नंबर 141 में, जिस तरह था अनशा जन्नाती मौजात है, जिसने पैदा किया जन्नाती मारूशात बागात को,
इसी तरह से यहाँ पर वही अंश अफेले मासूफ है, यानी छुपा हुआ है, समानियत अजवाज, उसी ने पैदा किए 8 जोड़े। फरमाया हम तुम्हें गिनवा देते हैं कौन से जानवर हैं जोड़ों की शक्ल में, और फरमाया कि वो तुम्हारे लिए हलाल है। अब तुम बताओगे कि तुमने कैसे उनको हराम कर लिया और क्या दलील है तुम्हारे पास। समानियत अजवाज, 8 जानवर हैं जोड़ों जोड़ों में। अजवाज ये जोज की जमा है, जोज जोड़े को कहते हैं। जोज आमतौर पर जो है वो मर्द के लिए बोला जाता है, जोजा औरत के लिए बोला जाता है। तो वो जो जोड़े हैं उनमें से फरमाया मिनज़ानिस नहीं, उनमें से भेड़ है 2, यानी नर और मादा, उमनिल माज इसनई, और इसी तरह से बकरी में से, माज कहते हैं बकरी को, इसनई उसमें भी जोड़ा है यानी नर और मादा। तो इससे मुफस्सिरीन इकराम रहमतुल्लाह ने यह मसला भी अख्त किया है कि भाई जो हकीकी जो जोड़ है ना, जो जोड़ा होना है, जो तभी तकसीम है, वो मुजक्कर और मुअन्नस की है, वो नर और मादा की है। मुजक्कर मुजक्कर का जोड़ और मुअन्नस मुअन्नस का जोड़, जिस तरह मगरिब की अंधी तहजीब ने जिसको शुरू कर रखा है, और जदीद ज़माने में इंसानियत के नाम पर जो तहरीकें चल रही हैं जिसमें लेस्बियन और गेज शामिल है, मर्द का मर्द और औरत का औरत के साथ अपनी जिनसी हवस को पैदा करना, रब्बे काबा की कसम ये जो इंसानियत को मजहब करार दे रहे हैं, इससे बड़ा कोई धोखा नहीं है, कोई धोखा। इसका मतलब ये कि इंसान जो चाहे वो करे, जिस चीज़ को हलाल चाहे वो हलाल, जिसको हराम करे वो हराम, जो उसकी ख्वाहिश, इंसान तो ख्वाहिश के बंद है। तो फिर तो अगर इंसानियत को मजहब करार दे लेंगे तो फिर तो अल्लाह और उसके रसूल की छुट्टी है। तो बाकी तो सब मजाहब, सिर्फ इस्लाम नहीं बल्कि हर तरह के मजहब के लिए चैलेंज खड़ा हो जाएगी, क्योंकि हर तरह का मजहब किसी न किसी ऐसी ज़ात पर यकीन रखने की दावत देते हैं कि जो कि सुपर ह्यूमन है, इंसानों से आउट है, ऊपर की कोई ताकत है जो इस दुनिया को चला रही है। मजहब का मंत्र ही यही होता है, इंसानियत मजहब है। इंसानियत मजहब का क्या मतलब है, इससे बड़ा कोई धोखा नहीं। तो हकीकी जो तबीयी जो फितरी तकसीम है जोड़ की, वो नर और मादा में है। फरमाया कुल, आप इनसे फरमाएं, आज ज़करैन हर्रम, क्या अल्लाह ने इनमें से मुज़क्करों को हराम किए, अमील उनसाइन या मुअन्नसों को, नर को हराम किया या मादे को हराम किया, बताएं हमें। अम मुश्तमिलत अली अरहामुल उनसाइन, या अल्लाह ने हराम किया उसको जिस पर मुश्तमिल हैं मुअन्नस यानी जितनी मादनियाँ हैं उनके रहम, यानी जो बच्चा अभी रहम के अंदर है, क्या वो हराम किए, बताएं। नबीऊनी बी इल्मिन, खबर दो मुझे किसी इल्म की, किसी चीज़ की दलील दो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, यानी खुद ब खुद तुमने तकसीमें कर ली कि अपने बाप दादा जो चीज़ें करते आ रहे हैं अब जो है वो तुमने उसी को जारी रखना है। इससे बड़ी कोई जहालत ही नहीं होती कि जी हमारे बड़े ये करते रहे, कभी भी ये दलील मत दें। बड़े अल्लाह और उसके रसूल हैं। कुरान सुन्नत क्या कहता है एक चीज़ के बारे में, इस्नैन मिन बकर इस्नैन, फरमाया कि ऊँटों में से जोड़े इस्नैन यानी नर और मादा, व मिनल बकर इस्नैन, और गाय में से जोड़े यानी नर और मादा। जो भैंस है ये अरब में होती नहीं थी, उसको अरबी में जामूस कहते हैं, लेकिन उसके जितने फीचर्स हैं वो सारे के सारे उसकी खसूसियात वो सारी बकर यानी गाय वाली है, इस वजह से उसके ऊपर कयास करके उसको हलाल की करार दिया गया है, यानी उसका भी गोश्त और दूध हलाल है। वरना जामूस यानी जो भैंस है उसका तज़किरा कहीं पर भी नहीं है, आपको ना कुरान मजीद के टेक्स्ट में मिलेगा ना हदीस पाक के टेक्स्ट में मिलेगा, बल्कि उसकी खसूसियात की वजह से उसको गाय के हुक्म में लाया गया है। कुल आ ज़करैन, आप इनसे ये फरमाएं आ ज़करैन, क्या अब बताएं कि नर सारे यानी ऊँट और गाय ये सारे हराम हैं इनके नर, अमील उनसाइन या इनके मादे हराम हैं, बताएं। अब मुश्तमिल तारी अरहामुल उनसाइन, या फिर जिस पर मुश्तमिल हैं मदनियों के रहम यानी जो बच्चे उनके पेटों में हैं, क्या वो हराम है। अम कुंतुम शुहदा, क्या तुम गवाह थे, इस वस्साकुमुल्लाह बिहाज़ा, जब अल्लाह ने ये हुक्म दिया यानी ये जो तुमने तकसीम की है कि ये चीज़ हलाल है ये चीज़ हराम है, ये किसने किया, अल्लाह ने कब कहा है तुम्हें, हमें बताइए। फमन अज़लम मिम्मन इफ्तरा, बस कौन ज़ालिम है उस शख्स से जो अल्लाह पर इफ्तरा बांधे, झूठ बांधे, अल्लाह पर खड़े, लियुसल्लि अन्नास बिग़ैर इल्म, ताकि लोगों को बग़ैर इल्म के गुमराह कर दे। तो आपको मार्केट में कई सारे ऐसे लोग मिल जाएं, हर चीज़ खुद साख्ता, हर चीज़ ट्रैक के ऊपर, हर चीज़ टेमे के ऊपर, हर चीज़ जो है वो अपने ज़ाती अटकल पच्चू से लोगों को बता रहे होंगे ये चीज़ जायज़ है ये चीज़ नाजायज़, ना उसके पीछे कुरान सुन्ना की कोई बुनियाद है, अल्लाह और उसके रसूल के फरमान की कोई बुनियाद है। बस वहम कि फ़लाँ मौके पर नुकसान हो गया था, फ़लाँ मौके पर फ़ायदा हो गया था, फ़लाँ महीने में ऐसा किया था तो ऐसे हो गया था, फ़लाँ दिन में ऐसा किया था तो ऐसे हो गया था, नहीं,
किसी भी इस तरह के अटकल पच्चों की कोई हैसियत ही नहीं। फरमाया इन्नल्लाह ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन, दो जगह पे इसी आया में फरमा दिए कि भाई ये जुल्म है, अज़लम बहुत ज़्यादा ज़ालिम, इन्नल्लाह ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन, बेशक अल्लाह नहीं हिदायत देता ज़ालिम कौम को। रब्बुल इज्जत सबिल नसीब, बिस्मिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिल खल्क़ मुहम्मद व आलिही व असहाबिही व बारक तस्लीमन कसीरा। اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين اللهم انصر المجاهدين في غزة وفي فلسطين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه